नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम पांडे आंचल है। मैं सूरत की रहने वाली हूँ। मुझे काफ़ी कोल्ड की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती थी। हर 3 दिन बाद मुझे कोल्ड कफ होता था। तो मुझे एक कंपनी मिली जिसका नाम है एविक इंटरनेशनल, और मैंने एविक इंटरनेशनल से नोनी गोल्ड और कफ सिरप यूज़ किया। मुझे काफ़ी बेस्ट रिजल्ट मिला। 1 महीने के कोर्स होते हैं, बट मुझे 15 दिन में ही अपने अंदर राहत दिखी और मेरा गला भी काफ़ी ख़राब होता था। तो अभी मुझे काफ़ी राहत है। तो अगर किसी को भी कोल्ड की तकलीफ होती है तो कृपया कर आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। थैंक यू सो मच। बेस्ट रिजल्ट। जय हिंद, जय अविक।